बाइक का फ्यूल रिजर्व पे लगा है और अभी हमें फ्यूल भराना पड़ेगा। भैया इसका फुल कर दो टैंक। पावर डालो। जाने का तो प्लान था मेरा जम्मू का, और बाइक पे भी जाने का प्लान था, लेकिन रात को जाने का प्लान नहीं था मेरा। रात को जाने का जो प्लान बना है वो बना है इस बंदे की वजह से। आज मैं और खोसला दोनों भाई जम्मू के लिए निकले हुए हैं और देखते हैं कितने बजे पहुंचते हैं जम्मू में। होप कि आप लोगों को भी मज़ा आ रहा होगा। अभी 10:30 हो रहे हैं और दिल्ली में अभी भी इतना ज़्यादा ट्रैफिक है। रास्ता कश्मीरी गेट को जाता है और ये रास्ता करनाल को जाता है। तो हमने जो अभी रास्ता लिया है वो लिया है करनाल बाईपास वाला। भगवान से यही प्रे करता हूँ कि रोड साफ़ ही हो, क्योंकि रात के अंधेरे में प्रॉपर गड्ढे नहीं दिखते हैं और कभी गड्ढे में टायर पड़ा तो कुछ भी हो सकता है। हाईवे में धूल सी लग रही है मेरे को काफ़ी ज़्यादा और गड्ढे भी लग रहे हैं। रोड इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन क्या करें, चलना तो इसी रोड पे है। पहला टोल प्लाजा सोनीपत का अभी हमने क्रॉस किया है। यहाँ से जो जम्मू है वो है 440 किलोमीटर और टाइम जो दिखा रहा है वो दिखा रहा है 8 घंटे। काफ़ी लंबी जर्नी है ये। और कहते हैं सर के ऊपर अगर बिस्ता ले ही ली है यार तो निभानी तो है ही है, और मुझे ही निभानी है और कोई निभा भी नहीं सकता। ट्रैवल तो हम दिन में भी कर सकते थे, लेकिन दिन में इतनी ज़्यादा धूप है, मैंने सोचा कहीं उल्टे बीमार ना पड़ जाएँ घर जाते जाते, तो इसीलिए जो चांस लिया है वो नाइट का लिया है। नाइट में क्या है कि एक एडवांटेज है, दूसरा डिसएडवांटेज है। एडवांटेज ये है कि आपको गर्मी नहीं लगती, बहुत अच्छे वेदर में आप ट्रैवल करते हो। अभी तक का सफ़र जो है वो ठीक कट है, आगे का जो सफ़र है वो कैसा करता है वो भी देखते हैं। और अंधेरा है, आप लोगों को कुछ अच्छे विजुअल्स नहीं आ रहे होंगे, मज़ा नहीं आ रहा होगा इस वीडियो में। क्या करूँ, हाईवेज ही हैं, इससे ज़्यादा मैं क्या ही दिखा सकता हूँ आप लोगों को। जो चीज़ें मैं देख रहा हूँ वही चीज़ें आप देखो। 440 किलोमीटर का जो सफ़र है इसको मैं जल्दी से जल्दी कवर करने की कोशिश करता हूँ। और नेक्स्ट मैं आपको मिलता हूँ अंबाला के ही लास्ट बॉर्डर पे या लुधियाना में। टोटल 250 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद मैं पहुंच चुका हूं इस समय अम्बाला सिटी में। अम्बाला सिटी को फ्लाईओवर से क्रॉस करूंगा। सुबह के बज रहे हैं इस समय 3 और हल्की हल्की नींद आ रही है। मैं देखता हूं अगर कहीं पे चाय वाला मिलता है तो एक चाय पी के नींद को भगाया जा सकता है। गूगल बाबा ने हमें अम्बाला से राइट मुड़ने के लिए कहा, तो हमने वो राइट गूगल बाबा की मानते हुए मैंने वो राइट ले लिया। वो राइट लेते ही इस रोड के ऊपर आ गया मैं। उतने ज़्यादा गड्ढे हैं इस रोड के अंदर कि बाइक चलाना काफ़ी मुश्किल हो रही है, और सिंगल लेन रोड है, आगे से भी गाड़ियाँ आ रही हैं और यहाँ से भी जाएंगी, तो थोड़ी मुश्किल हो रही है इस रोड पे। कहते हैं गूगल बाबा की माननी नहीं चाहिए। वैसे ये रोड ना जाता है लुधियाना, ना जाता है जालंधर, ये रोड जाता है सीधा चंडीगढ़ की तरफ। और हम निकलेंगे चंडीगढ़ को टच करते हुए, होशियारपुर होते हुए और सीधा पठानकोट में मिलेंगे जाके इस रोड से। और यार होप करता हूँ कि ज़्यादा गड्ढे ना मिले इस रोड पे, क्योंकि ज़्यादा गड्ढे से वो मज़ा नहीं आता ड्राइव करने का। गाइस मोहाली में काफ़ी ज़्यादा जाम लगा हुआ था, थोड़ा सा जाम से राहत मिली है तो थोड़ा सा खींचा जाए। चंडीगढ़ गाइस 15 किलोमीटर है यहाँ से,
लेकिन हमें चंडीगढ़ नहीं जाना, हमें जाना है जम्मू। तो हम यहाँ से ले लेंगे कट इस तरफ के लिए। सुबह के बज गए हैं 5 और मैं हूँ इस समय पंजाब में। पंजाब के प्यारे से रोड और प्यारी सी वादियाँ का जो टेम्परेचर है वो भी बहुत अच्छा है। हल्की हल्की सी ठंडक लग रही है। और ये अभी जो नियर बाय सिटी आएगी वो होशियारपुर आएगी। शॉर्टकट जो रास्ता था सीधा होशियारपुर में लेके आया मेरे को। कैमरा बंद हो गया था पठानकोट के आगे और मैंने अभी बैटरी चेंज करी है और मैं पहुंच चुका हूँ इस समय सांबा में। तो सांबा से शॉर्टकट रास्ता लेंगे थ्रू मानसर और मानसर से होते हुए निकलेंगे अपने घर के लिए। नींद काफ़ी आ रही है। सांबा से आगे 10 किलोमीटर अगर अंदर आप चलते हैं तो ये एरिया आता है नड। यहाँ का चिकन बहुत ज़्यादा मशहूर है। अभी हूँ मैं मनवाल में और मनवाल से जो डिस्टेंस दिखा रहा है वो दिखा रहा है 11 किलोमीटर का। बट मुझे नहीं लगता कि ये 11 किलोमीटर एक्चुअल में सही है। बनने के फर्स्ट टाइम मैं इस रोड के ऊपर आया हूँ। पहले ये वाला पुल था लेकिन इस वाले पुल की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। अब ये बना है तो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सही लग रहा है। नहीं तो पहले एक गाड़ी आती थी, ऊपर से गाड़ी आती थी तो नीचे वाले को वेट करना पड़ता था। तो काफ़ी मतलब दिक्कतों का सामना करना पड़ता था यहाँ पे। लेकिन अभी का रोड जो है वो काफ़ी अच्छा हो गया है। Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Lights paint the skies, only you can make
wasted.